এবার এই 4 নম্বর পদ অবয়ব অবয়ব পদ কোন ইহা বাক্যরে ইহার স্থান কোটি এবং ইহাকে কাহি কি অবয়ব বলি কোয়া যায় অবয়ব অর্থ যে খরচ হবে অর্থাৎ পরিবর্তন যার হবে না তাকে কোয়া যায় অবয়ব বাক্য ভিতরে যেউ পদ কাল পুরুষ বচন বিভক্তির প্রভাবে রূপ পরিবর্তন করে না অর্থাৎ বদলে না তাহলে কোয়া যায় অবয়ব পদ আমি গোটিয়ে উদাহরণ নেই পারিবা রাম ও হরি খাই এই বাক্যরে পুরুষ গুড়িক হলে তৃতীয় কাল হেলা অতীত এবং তাকে যেতবে আমি ভবিষ্যৎ কালকে নেবা রাম ও হরি খাইবে বর্তমান কালকে নেলে হব রাম ও হরি খাউছন্তি এবে রাম পুরুষকে পরিবর্তন করদবা এখানে মু নিয়ে যাচ্ছি তুমি নেউছি প্রথম পুরুষ এবং দ্বিতীয় পুরুষ মু ও তুমি খাইলে এটা খাই ল দেখিলে এই বাক্য দুইটার ভিতরে নেবা রাম ও হরি খাইলে মু ও তুমি খাইবে প্রথম বাক্যরে পুরুষ দ্বয় হচ্ছে তৃতীয় এবং ক্রিয়ার কাল হচ্ছে অতীত এবং দ্বিতীয় বাক্যরে মু ও তুমি এখানে প্রথম পুরুষ ও দ্বিতীয় পুরুষ সেতবে কাল রহিলা ভবিষ্যতে এটি দেখিবা কাল ক্রিয়াকে পরিবর্তন করছি পুরুষ ক্রিয়াকে পরিবর্তন করছি বচন মধ্যে ক্রিয়াকে পরিবর্তন করছি কিন্তু এটি গোটি পদ রয়েছে যা আদ পরিবর্তন হেউ না তাহা ও এ ও পদটি হচ্ছে অবয়ব এবে অবয়বর বিভক্তিকরণ যা প্রথমে আসব সংযোজক অবয়ব এ সংযোজক অবয়ব গুড়িক হলে ও এবং পুণি বি পুনশ্চ এই অবয়ব গুড়িক কোটি বসে কেমতি আমি জানিবা এগুলিক অবয়ব বলে এমানকর কাম কর বাক্য গোটিয়ে উদাহরণ আমি নেই পারিবা রাম ও হরি ভাত খাইবে এটি রাম এবং হরি উভয় পদক যোগ করছি কি না ও দ্বিতীয় উদাহরণ নেই পারিবা গোপাল এবং হরি বিদ্যালয়কে গলে গোপাল এবং হরি মধ্যে সম্পর্ক বা সংযোজন করছি কি না এবং এবং দ্বিতীয় বলে দুইটি বাক্যকে মধ্যে এমন সংযোগ করতে মু ভাত খাইবি ও তুমি ভাত খাইছ মু ভাত খাইলে গোটিয়ে বাক্য এবং তুমি ভাত খাইলে আর গোটিয়ে বাক্য এই দুইটাক বাক্যকে যোগ করছি কি না ও এথিরে আমি জানিলে এই ও হচ্ছে গোটিয়ে সংযোজক অবয়ব অবয়ব মানকর কার্য হলা দুইটি সমানার্থক পদ বা বাক্য মানুষ সংযোজক করি এই সংযোজক মানক ভিতরে রহিগলে ও এবং পুণি বি পুনশ্চ কিন্তু আমার অনেক মত অছি তার দেখা বিযোজক বিযোজক অবয়ব কোন না দুইটি শব্দ বা দুইটি পদ মধ্যে থিবা পার্থক্য বা দুইটি বাক্য মধ্যে থিবা পার্থক্যকু এহা আমাকু জনে থাকে যেটি লেখা হলা কিন্তু আমি গোটিয়ে উদাহরণ নেবা রাম ভাত খাইলা কিন্তু হরি ভাত খাইলা না দুইটি বাক্য আমি কহিলে রাম ভাত খাইলা কিন্তু হরি খাইলা না তাহলে রাম ভাই খাইছি এবং হরি খাই না বিপরীত করেছি বিপরীত ক্রিয়া হয়েছে এই দুইটাক বাক্য মধ্যে থাকা পার্থক্য আমাকে কি জড়ি দেছি না কিন্তু এলু ইহার কাম হলা বাক্যর ভাব মধ্যে থাকা পার্থক্যকে আমি জড়াইবা বা দুইটি শব্দ মধ্যে বা দুইটি পদ মধ্যে থাকা পার্থক্যকে আমি জড়াইবা ইয়ার কাম হলা কারণ না সংযোজক অবয়ব তেমন এই সংযোজক অবয়ব মানক ভিতরে অধিক কেবল চলুকা সংযোজক অবয়ব হলে কিন্তু মাত্র তথাপি অথচ তারপরে যে সময় সূচক অবয়ব এই সময়ের সূচনা যে অবয়ব মানে দিয়ে সে অবয়ব মানুষ
समय सूचक अवयव बोली कहा जाए जेमिति एबे जेबे अधुना जेते बेले सेते बेले किंतु अनेक अछि समय सूचना जेवार दियंती एबे ए सब होछि समय सूचक अवयव ता परवर्ती जो अवयव को संबोधन सूचक अवयव संबोधन सूचक अवयव कोन ता साधारणत वाक्य रे लिखिला रे हम भाव अवयव को टिके हम बढ़ई थाए एवं यहा र स्पष्टीकरण के दिए नै संबोधन सूचक अवयव हे भगवान एई वाक्य कहला की अवयव संबोधन सूचक अवयव ना हे हई रे पिला एठा कोस पिला की को डाकिबा बेले हम जो भाव अवयव अधिक रहछि ताकू सूचउछि के ना होई ते होई रे मतलब होछि संबोधन सूचक अवयव एई बारे संबोधन सूचक अवयव कहले आरे आलो लो एगुड़ी सब संभावना सूचक अवयव साधारणत संभावना सृष्टि करूथिबा अवयव आमे कौन की संभावना सूचक अवयव जदि तू आसिबु ताहे बाड़ीबु दुईटा परिवार लेबु जदि आसि अर्थात आसिबार संभावना रहिछि तामे एटा को पदर जानछे नै जदि पदर जानछे तेणु ए जति पद संभावनाटा रही आसवा तेणु यह कह जाए संभावना सूचक अवयव एमती अनेक अच्छे जदि काले तथापि एम अनेक रही लिखा निषिधात्मक अवयव वाक्य न नाही नास्ति ये सब व्यवहार हेले वाक्य नेगेटिव व्यवहार नास्ति सूचक परिणत हुए नास्ति सूचक वाक्य जो अवयव आम व्यवहार करें मुख्य अवयव तार नास्ति सूचक अवयव हेतु बोधक अवयव अर्थात कारण हेतु जना पड़े गोटे उदाहरण देखा तुम्हें न आसवर मुली ना तुम्हें आसव तेणु मुली तेणुटा क्या निर्भर कला तुम आसवा निर्भर कला तेणु तेणुटा को कह जाए कारण बा हेतु बोधक अवयव हेतु अर्थ हूँ कारण कारण जो अवयव गुड़िक व्यवहार करेंगे कहते आम हेतु बोधक अवयव तेणु एणु अतए सादृश्य बोधक दुईट वाक्य भितर दुईट पद भर सामान गुण जो पद आमको जन जो अवय पद आमको जन कहते सादृश्य बोधक अवय जथा मिसी जाए जथा प्रभाती तारा रवि किरण मिसी जाए जथा जीवात्मा परमात्मा चरण मिसी गला तेने अबला नील जलद अंगे एथु जनागला जे जथा तथा जेने परी जेपरी एक शब्द गुड़िक साधारणत आम दुईट शब्द दुईट वाक्य सादृश्यता को सूचे ये अवयव मान को कह जाए सादृश्य बोधक अवयव विपसार्थक अवयव जो अवयव आम बारंबार व्यवहार करे बारंबार क्रमे क्रमे धीरे धीरे ये सब है विपसार्थक अवयव विपसार अर्थ है बारंबार व्यवहार करवा विकल्पार्थक अवयव विकल्प अर्थात निर्दिष्टता पाई जिते बस एगुड़ कह जाए विकल्प अवय बा अबा अतुबा विस्मय बोधक जिते मनुष्य भाव मन भाव को आम प्रकाश करे विस्मय सहित आश्चर्य सहित से अभिमान व्यवहार होता है अभिमान भर उदाहरण हाय ए आ आ ये हूँ मनुष्य मन भाव को परिप्रकाश मनोभाव परिप्रकाश को सांकेतिक रूप से आम के अवयवगुड़ सूचे देखा विभक्ति सूचक अवयव पद मान सहित जो विभक्ति चिन्ह युक्त हुए ये विभक्ति चिन्ह गुड़ी कह जाए विभक्ति सूचक अवयव पा मैने मानटा हूँ विभक्ति सूचक अवयव तुम कुटा विभक्ति सूचक अवयव गुला विभक्ति सूचक अवय सम्मति सूचक अर्थात हम सूचो अवय गुड़ी कहे
हां आज्ञा निश्चय एगुडी प्रश्न जेते प्रश्न को सुचेला आ प्रश्न टी करिया ते प्रश्न पा जो अवयव सब दरकार से अवयव पा जाय प्रश्न सूचक अवयव की कौन किया काहे की ए सब अवयव लिख प्रश्न सूचक अवयव शब्दानुकारी अवयव गुडे शब्द होई से शब्द गुडी को हमें जेते बले लिखला में सेते बले गुडी को पा जाय शब्द कारण मरण गछटी मरमर करी भांगेला मरमरटा कोन ना गुडे शब्द सृष्टिकारी हम जोटा वर्णना करछै भाषा रे ते मरमरला गछटा भांगेला मरमर हे कि भांगेला ए मरमर शब्दटा होछ कोन ना शब्दानुकारी अवयव जेतले ता भाषा रे व्यवहार करबा सेतले हेला शब्दानुकारी अवयव झ झ घ घ पे पे के के ए सब शब्द जे रहला ए शब्द निकु पा जाय शब्दानुकारी अवयव आलंकारिक अवयव कोन ना जे वाक्य को कहिला बेले कथा को के सुंदर करिया जो अलंकार अलंकारिक तो बा सुंदर करिया में ना अलंकारिक करिया में जो गुटी गुटी शब्द में व्यवहार करे आ पद व्यवहार करे ता को कहा जाए अलंकारिक बा अलंकारिक अवयव तो अच्छा जे म पर उदाहरण के तौर तुम्हें आज बहुत सुंदर दिसुजो तो एक तो कहीं के लगे वाक्य भी कुटी के सुंदर करिया पर अच्छा तुम्हें जी बहुत रुसे कर चल अच्छा मो जे मो पर अच्छा था क्या वाक्य ले शिष्टा कर पोसे तुम्हें क्या लगे जो कहीं के मो एक तो एक ही मो हो ची औलाद करी को बाल करी को अवयव पदान पे अवयव पदान पे अवयव कौन ना दुई की पदों मध्य रे जो अन्वय रक्षा करे अर्थात संपर्क रक्षा करे तार बजे पदान्वय अवयव बिना प्रति सहित छोड़ा दी तो अनेक रही थी मो तुम बिना बची पारी भी नहीं इठाए बिना के क्या अवयव ना पदान्वय अवयव से पिला प्रति मोर मुह रही थी इठाए प्रति कौन प्रति हेला पदान्वय अवयव सेई भले सहित छोड़ा या को ध्यान वाक्य रे व्यवहार करी कि तार अर्थ को जान परबा तार पर रही वाला उपसर्ग अवयव उपसर्ग अवयव कोन ना ओडिया भाषा रे 20 टी उपसर्ग रहि छे ए 20 टी उपसर्ग भितर हम पाखे अछि केते ना 4 टी 4 टी काम लिखि छे ए प्रति अवयव इमानन को उपसर्गीय अवयव कहंती एवं इमानन साधारणतः आरो शब्द सहित लागि के रखथानी ता नूतन शब्द गठन पर रह जाय कार्य रे जदि हम प्रयोग उपयुक्त करिवा त कार्य जय सहित हम जदि जुग करिया पोरा को तले पोरा जय अपजस सम दि नियम लगे परिया नि युक्त को शेष निशेष इति अनेक रहै छै अति युक्त को नायक अति नायक तले एगुलिक होछि उपसर्ग जेहेतु ए उपसर्ग गुलिक अवय प्रथम भाई कार्य करती तेणु एम कह जाए उपसर्ग अवय एवं अवय सरगला अवय को भल भाव टी क्लास को देख व्याकरण बहुत मैं देखी या विषय टी पुखानुपुख ज्ञान आहरण करेंगे एवं क्वेश्चन आसो।